आज मैं आप लोग को बताएगा पल्सर 220 का चेन इतना क्यों साउंड करता है, उससे आप किस तरह बच सकते हैं। हाँ, आप लोग को बताएगा। आप उससे बचने के लिए चेन को अच्छा से क्लीन कीजिए, ब्रश लेके अच्छा से ये चेन को क्लीन कर दीजिए और ये वाला पार्ट को भी आप अच्छा से कूल के साफ़ कर लीजिए। अगर ये अंदर में ज़्यादा गंदा रहता है बोलने से, तभी भी आपका चेन बहुत साउंड करने लगता है। उसको क्लीन करने के बाद ये वाला पार्ट को भी आप ब्रश से अच्छा से क्लीन कर दीजिए। उसके बाद आप चेन लॉक एक बार चेंज कर लीजिए। चेन लॉक एक बार चेंज करने से तो थोड़ा साउंड देना कम होगा आपका बाइक। और अगर उसका बाद भी नहीं होता है बोलने से, आप एक बार चेन को पूरा कूल दीजिए। कूल कर ये ऊपर वाला पार्ट को अब नीचे में डाल दीजिए, चेंज कर लीजिए, अदला बदली कर दीजिए। अगर उससे भी आपका चेन नॉइज करता है बोलने से, आप चेन को अच्छा से साफ़ कर लीजिए। पल्सर 220 में ज़्यादातर ये बहुत साउंड देता है, उससे बचने के लिए आप वही तरीका यूज़ कीजिए। अगर मेरा चैनल को अच्छा लगता है बोलने से, आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को।